Have you heard of this word Nom de Plume? Nom de Plume. इसका मतलब है पेन नेम या फेक नेम. सो राइटर्स जब अपना ओरिजिनल नेम छुपाने के लिए कोई दूसरा नाम रखते हैं और उससे ही अपने वर्क पब्लिश करते हैं तो उसको बोलते हैं नोम दी प्लूमा. दिस इज़ अ फ्रेंच वर्ड फॉर पेन नेम और सूडोनिम. तो फेमस राइटर जो मार्क ट्वेन है, ये इनका ओरिजिनल नेम नहीं है, ये नोम दी प्लूमा है एंड इनका ओरिजिनल नाम है सैमुअल क्लेमेंस. फेमस नॉवलिस्ट प्रेमचंद, दिस इज़ हिज नोम दी प्लूमा एंड इनका ओरिजिनल नेम है धनपत राय श्रीवास्तव. अच्छा, अब आप बताइए संपूर्ण सिंह कालरा का नोम दी प्लूम क्या है? हिंट, he is a famous Bollywood lyricist, a famous writer.